चलिए आज बनाते हैं कफ एंड कोल्ड को ठीक करने वाला काढ़ा। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में 2 कप पानी डालेंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे अदरक, तेजपत्ता, लौंग, कुटी हुई इलायची, तुलसी का पत्ता, सौंफ, दालचीनी, काले मिर्च, जायफल और इसे अच्छी तरीके से आधा होने तक पका लेंगे। कप में ऐड करेंगे ब्राउन शुगर, लेमन जूस और इसे छान लेंगे। आप चाहे तो इसमें हनी, गुड़ या फिर घी भी डाल सकते हैं। ये काढ़ा आपकी इम्यूनिटी को तो बूस्ट करेगा ही, साथ में आपकी कफ एंड कोल्ड को भी ठीक कर देगा।